भले ही जामताड़ा जिला सुखाड़ का दंश झेल रहा है। पिछले साल असमय बारिश के कारण खेती नहीं हो पाई थी। इस बार भी नदी, तालाबों और अन्य जल स्रोतों में पानी नहीं होने के कारण सूखे की स्थिति है। बावजूद जामताड़ा जिले में एक ऐसा किसान है जिसे इस भीषण सूखे में भी किसी भी प्रकार का सुखाड़ का परवाह नहीं पड़ा है। जामताड़ा जिले के ही फतेहपुर प्रखंड अंतर्गत मुरीडी गांव निवासी मेहनतकश किसान उमानाथ कोल को सुखाड़ का कोई मलाल नहीं है। उन्होंने अपने मेहनत, जुनून और लगन से सुखाड़ को भी मात दे दिया है। कहा गया है कि जहां चाह है वहां राह है। इसी सोच की बदौलत 7 खेतों में गर्मा धान की फसल लगाई है। अब फसल लहलहा रही है और उसमें धान का फसल भी आने लगा है। हालांकि हर साल किसान उमानाथ कोल यहाँ पर लगभग 2 एकड़ ज़मीन पर गर्मा धान की फसल लगाते आए हैं। पिछले साल भी उन्होंने गर्मा धान की खेती की थी, जिससे खाने और बेचने भर अनाज हो गया था। बात जब सुखाड़ पड़ा उस समय भी इन्हीं खेतों में सूखा का कोई असर नहीं था। उमानाथ कोल ने मनरेगा कुआं की बदौलत इस जगह धान की अच्छी खासी उपज की थी। फिलहाल इस बार भी गर्मा धान का फसल देखकर काफी गदगद है। जामताड़ा जिला पिछले साल से ही सुखाड़ की चपेट में है, लेकिन जामताड़ा जिले में एक ऐसा किसान है जिन पर सुखाड़ का असर नहीं देखा जा रहा है। वह मेहनत कर किसान जो मुरेडी के रहने वाले हैं, उनका नाम उमानाथ कोल है। फिलहाल उन्होंने 2 एकड़ ज़मीन पर गर्मा धान भी लगाया है और इनके जो गर्मा धान लगाया है वहाँ मनरेगा का एक कुआं है जो इनके लिए वरदान साबित हो रहा है, जो हर साल इनके गर्मा धान लगाने में काफ़ी सहायक होता है। इन्हें पटवन की कमी नहीं होती है। और तो और जो बारिश में खेती होती है वो धान की खेती भी पिछले साल सुखाड़ में इन पर कोई प्रभाव नहीं छोड़ पाया। इन्होंने इसी मनरेगा कुआं की बदौलत यहाँ अच्छी खासी खेती भी की थी। आइए इनसे जानते हैं जो किस तरह इन्होंने यहाँ गर्मा धान की शुरुआत की थी और कब से इन्हें कुआं का लाभ मिला और किस तरह ये यहाँ खेती करते हैं, बताइए। मैं 1983 से गर्मा धान लगाने के लिए मैं सोचने के बाद जो है कच्चा कुआं बनाया। कच्चा कुआं बना करके पानी निकाल करके उसे गर्मा धान लगाया और लगाने के बाद जो है कुछ सब्जी भी लगाए। उसी साल से लगाते लगाते आज तक आ रहे हैं। 2013 में एक नरेगा से भी कुआं हम लिए, ब्लॉक की ओर से मिला। नरेगा का कुआं जब बन गया तो बृहद रूप से अपना खेती हम कर रहे हैं। लगभग अब 2 एकड़ में कर रहे हैं और बराबर सुखाड़ में पानी पड़े या ना पड़े हमारा कोई असर नहीं पड़ता है। सिंचाई के लिए इस कुआं से हम लोग कर लेते हैं। अभी चाह रहे हैं कि सरकार की ओर से हमको बिजली का सुविधा मिले, ट्रांसफार्मर यहाँ पर बैठे। है कि हमारी कुआं की बगल से ही बिजली का खंभा पार हुआ है और विभाग की ओर से दरखास्त भी दिए हुए हैं। और हमारे एमएलए जो विधायक अभी विधानसभा के अध्यक्ष हैं रविंद्रनाथ महतो को, उनको भी दरखास्त दिए हुए हैं। लगभग 1.5 साल हो गया है। उन्होंने भी आश्वासन दिए हैं कि आपका हो जाएगा। और ब्लॉक की ओर से भी दिए थे, तो ब्लॉक का भी कुछ कर्मचारी आए थे और देख के भी गए हैं, लेकिन अभी तक नहीं मिला है। इसलिए बहुत दुख हो रहा है। अब चाह रहे हैं कि फसल अच्छा है और इस बार भी बहुत अच्छा हम लोग धान लगाए हैं और हमारा लगभग 200 मन इसमें निकल जाता है और बराबर चावल बना करके अपना खेत में खाने भर रखते हैं, बाकी बाज़ार में भी बेच देते हैं। अब हम लोग चाह रहे हैं कि नरेगा कुआं और 1-2 ठो हो जाए बगल में, तो हमारा किसान जो है हमको देख करके वो लोग भी प्रभावित होते हैं कि नहीं हम लोग भी लगाएंगे। तो इसलिए चाह रहे हैं कि बगल में और 1-2 ठो कुआं हमको मिलना चाहिए और विभाग से भी कहते हैं, ब्लॉक से भी। तो ये थे हमारे साथ प्रगतिशील किसान उमानाथ कोल जी, जिन्होंने अपने मेहनत के बलबूते हर साल गर्मा धान लगाकर अच्छी आमदनी करते आ रहे हैं। इसलिए कहा भी गया है जहाँ चाह है वहाँ राह है। इनके लिए मनरेगा का कुआं है जो वो वरदान साबित हो रहा है। पूरे जामताड़ा जिले में अनेकों मनरेगा कूप है, तो इस किसान से उन्हें भी सीख लेने की आवश्यकता है। वे भी मौसमी फसल उपजा कर अच्छी खासी आमदनी कर सकते हैं।
जामताड़ा से गौतम मंडल। सबसे पहले खबर देखने के लिए आप न्यूज स्टार भारत चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर जरूर करें ताकि हर खबर आप तक पहुंचे।